दुनिया के सात अजूबों को लोग देखने के लिए तवील सफर करती है तो ये इसलिए है कि थोड़े मुश्किल काम है लेकिन कोई नामुमकिन चीज नहीं है तुम लंबी मुसाफतें तय करके जाते हो लेकिन अल्लाह कहता है घर बैठे जरा आसमान को देखो एक फुट की टाइल दुनिया का बड़े से बड़ा मेमार बगैर किसी स्पोर्ट के या सुतून के खड़ी नहीं कर सकता इतना बड़ा आसमान बग़ैर सुतूनों के उसने खड़ा किया हुआ है जरा गौर तो करो तदब्बर तो, तो करो जमीन को देखो जमीन कैसे हमवार कर दी गई? अल्लाह अकबर देखने को तो मट्टी है लेकिन इस मट्टी के अंदर जब बीज डालते हैं तो मट्टी का रंग कैसा है और जो बीज उगता है वो कोंपल का रंग सब्ज होता है फिर उसके ऊपर शाख और शाख के साथ पत्ते फिर पत्तों के साथ कलियां और कलियों के साथ फिर गुंचे और फूल और फिर फल और फल में भरा हुआ रस रस के अंदर मिठास और उसके अंदर तिब्बी खवास और तवानाई मटियाली जमीन सोगने वाले पौधे के रंग में सुर्खियां कहाँ से आ गए? उसके पत्तों में सब्जी कहाँ से आ गई जमीन को सैली है लेकिन उससे निकलने वाले पौधे के अंदर रस और मिठास कहाँ से आ गए तुम अपनी मट्टी को देखो और आसमान को देखो कहीं एक कदम भी चल के ना जाओ तुम खुदा को मानने पर मजबूर हो जाओगे हजरत शेख फरीदुद्दीन अत्तार का एक शेर मुझे याद आया क्या खूबसूरत बात कही दी सलाती मी कुनत कैसा कारीगर है मट्टी से बादशाह बना देता है ये जो जुबान बोल रही है ये मट्टी से बनी हुई है ये जो आंखें देख रही हैं ये मट्टी से बनी हुई है ये जो कान सुन रहे हैं ये मट्टी से बने हुए हैं ये दिमाग जो सोच रहे हैं और जो सुखरे कुबरे तरतीब दे रहे हैं जो कहा गया वो भी जो मैं कहना चाह रहा हूं वो भी यहां घूम रहा है ये दमाग भी मिट्टी का बना हुआ है ये स्या घने बाल ये खूबसूरत चेहरा ये रंगों की सजी हुई दुनिया ये सब कुछ मिट्टी ये फूल मट्टी से निकला ये अनार मट्टी से निकला अनार के अंदर जो पैकिंग है ये मिट्टी की बनी हुई है उसके अंदर जो रस रखा हुआ है भरा हुआ है वो भी मट्टी से पैदा हुआ है उसके अंदर मिठास भी मिट्टी से आई कैसा कारीगर है जो मिट्टी से कभी अंगूर बनाता है कभी खजूर बनाता है कभी उसी मिट्टी से सब्जियां पैदा करता है कभी उसी मिट्टी से फल पैदा करता है तो ये मिट्टी से उसने क्या कुछ बना दिया अगर आप देख लीजिए ये पूरी कायनात मट्टी से ही बनी है ये जो खूबसूरत मेज़ आपको दिख रही है ये कहाँ से निकली ये दरख्त से आई ना दरख्त कहाँ से निकला ये मिट्टी से निकला ये लोहा कहाँ से निकला ये मिट्टी से निकला ये सतून कहाँ से आया मट्टी से ये कालीन कहाँ से आया ये जो कपास उगती है और ये कपड़े बनते हैं ये कहाँ से आए आप बोलेंगे मट्टी से अपने उजब उजब को देख लीजिए ये सब मट्टी से बने हैं आप नजर घुमा करके देख लें आपको जो भी शेर नजर आएगी आपको मट्टी से निकली जमीन से निकली हुई दिखाई देगी गौर कर लें तदब्बर कर लें अल्लाह अकबर ये शहनशाह ये कज़कुला ये कारीगर ये शायर ये अदीब ये फलसफी ये बाल की खाल उधेड़ने वाले ये बातों में हुस्न पैदा करने वाले ये शेर दुनिया के बड़े बड़े जादूगर ये कहाँ से निकले जवाब आया मट्टी से निकले नहार। दिन और रातों का बदलना अब सूरज की रोशनी इतनी है कि माहौल मुनवर है फिर धीमी-धीमी तारों की छांव होगी कभी दिन आता है कभी रात आती है कभी सुबह का सपीदा नमूदार होता है कभी शाम के धुंधलके होते हैं कभी काली रात दबीज चादर ओढ़े आ जाती है कभी चिट्टा दिन होता है कभी गर्म धूप होती है कभी कड़कती दोपहर होती है कभी बरसती बारिश होती है कभी घिर के सुरमई बादल आ जाते हैं कभी कौसे कज़ा की रंगीनियाँ होती हैं कभी धनक की शोखियाँ होती हैं कभी बादलों की ओट से झांकता हुआ चांद दिखाई देता है कभी सूरज बादलों के पीछे छुपता नजर आता है कभी दर्द गुरूप से जर्द लगता है कभी सुरख टिकिया सूरज की दिखाई देती है कभी इतना रोशन के देखा नहीं जा सकता चांद कभी जवान होता है कभी बदरे तमाम होता है कभी खजूर की खुश्क टहनी की तरह होता है कभी इतना बारीक होता है कि लोग दूर से देख रहे होते हैं दिखाई नहीं देता क्या रंग है क्या जमाल है क्या कैफियत है वल फुल्लती बहर और कश्तियां जो समंदर में तैर रही हैं, एक फुट का लोहा लेकर के आप पानी में फेंको डूब जाएगा लेकिन हजारों कान वजन लिए हुए उसमें लोहा भी है और भी चीजें हैं एक जहाज पानी में तैरता हुआ एक साहल से दूसरे साहल तक पहुंच जाता है डूबता नहीं है वनमा मिन और आसमान से बारिश बरसती है घिर के बादल आते हैं कभी बूंदाबांदी होती है कभी मूसलाधार बारिश होती है आसमान से पानी उतरता है कभी बर्फ़ की शक्ल में कभी शबनम की सूरत में कभी बारिश की शक्ल में और फिर क्या होता है फाह या बहिल अर्दा बदा मोतेहा ज़मीन मरी होती है फिर ज़िंदगी आ जाती है ये जो फ्यूजी पहाड़ है जापान के अंदर गालिबा ये साल में चार रंग बदलता है एक वक्त आता है बर्फ़ से बिल्कुल सफ़ेद हो जाता है फिर वक्त आता है कि बर्फ़ उतरती है तो उसकी स्याही उसका रंग निखर के सामने आता है फिर उसके ऊपर सब्ज़ा उगता है तो पूरा सब्ज हो जाता है और उसके उपगने वाले सब्ज़ के ऊपर लगने वाले जो फूल हैं वो सुर्ख हैं फिर वो बिल्कुल सुर्ख हो जाता है कभी देखें तो वो आपको सफ़ेद चादर ओढ़े कोई लेटा हुआ दिखाई देता है और कभी वो मुहिब से रंग का पहाड़ दिखाई देता है और फिर वो सब्ज़े की चादर ओढ़ के मलंग बन के बैठ जाता है और फिर वो दुल्हन बन के सुर्ख रंग का जोड़ा पहन के नया नज़ारा दे रहा होता है तो पहाड़ तो एक ही है लेकिन रंग उसके कई हैं ला या कौमी या किलून अल्ला फरमाता है ये निशानियाँ हैं अहल अक्ल के लिए अगर वो तदब्बर करें गौर करें तफक्कुर करें जब कोयल की आवाज़ आती है तो उसके लहजे के अंदर ये दर्द किसने रखा है जब बादल घूमते हैं और पानी ले करके टनों के हिसाब से घूम रहे होते हैं तो ये किसने सहार रखा है उनको ये आसमान बग़ैर सुतून के कैसे खड़े हैं ये ज़मीन से सब्ज़े कैसे उगते हैं हम ऑक्सीजन अपने लिए इन हवाओं से कैसे कशीद करते हैं रहम मादर के अंदर नक्श वंगार कैसे बनते हैं जिंदगी की रमक कैसे आती है हयात जावेदा का नूर कैसे मिलता है रंगों की कायनात कैसे आबाद होती है बचपन से लड़कपन लड़कपन से जवानी जवानी से बुढ़ापा अल्लाह अकबर उसी की शान है तो कहा अगर तुम गौर करो तदब्बर करो तो तुम उसके वजूद का इनकार नहीं कर सकते और जिस तुम्हारे एक रब ने ये सब कुछ पैदा किया तुम्हारा हक है कि तुम उसी को माबूद बानो तुम्हारी पेशानी तुम्हारी जबीन न्याज किसी और के आगे नहीं झुकनी चाहिए तुम्हारा सर झुके तो मालिक की दहलीज के ऊपर